असां साईं अल हक वेलफेयर ते बहुत मशहूर हाँ ते शुक्रिया अदा करना ते उन्हें आके असां सैलाब रोजगार की मदद की थी ये आके राशन दी थी बहुत बहुत शुक्रिया साईं अल हक वेलफेयर ते असां ममनून है मशहूर अल्लाह पाक ने तो जज़ाए खैर साढ़े घंटा में को बाद किस्त में चढ़ा देंगे एक झेड़ा न करो कोई निदान समझ का नहीं मैं थोड़ी पहले तुम्हारे साथ खड़ा देगा जरा करेना वाला से उनको पता है भाई क्या करना है जरा नहीं करेना तो समझ गया ये जी हम इधर सिलाब ज़दगान के लिए